दूध लेना है और उसमें 1 स्पून काली मिर्च का पाउडर मिला लेना है। काली मिर्च बहुत सारी गले की बीमारियों का इलाज है, तो आपको काली मिर्च दूध में लेना है। काली मिर्च का पाउडर दूध में लेना है और इसको थोड़ा पका लेना है और इसको सुबह में पी लेना है। ये 2 इलाज से आपका खांसी दूर हो जाएगा। पहले आपको बादाम को अच्छी तरह से चबा के खा लेना है, उसके बाद थोड़ी देर के बाद आपको ये दूध पी लेना है। आप कुछ दिन तक इसका रोज़ इस्तेमाल करें और आपका खांसी दूर हो जाएगा और बहुत सारी बीमारियां भी इससे दूर हो जाएंगी। हेल्थी लाइफस्टाइल और इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग रखना सबसे ज़रूरी है। तो दोस्तों, ये खांसी के लिए कुछ आसान और इफेक्टिव नुस्खे हैं।